एकदम पक गया, खाने के रेडी। तो ये चिकन लीवर चिकन लीवर मुकबंग करते हैं आज। फिर ये है फ्रॉम गारो मार्केट आई बॉट दिस स्मॉल ब्रिंजल, इट्स गोइंग टू बी यम्मी। इसको बॉयल करके खाते हैं, किंग चिली के साथ स्माश करके खा लेते हैं। चलो शुरू करते हैं आज घर में मुकबंग। देखिए चिकन लीवर। चलो दोस्तों, फॉरेस्ट का करा ये बहुत चीज़ है। ये क्या चीज़ है आप लोग देख के बताइएगा। आई एम गोइंग टू स्मैश दिस एंड ऐड इन माय चिकन लिवर करी। लुमलुंग येलो पाउडर येलो हो जाओ, येलो हो जाओ। टोमेटो देखता है कैसा लगता है, कैसा टेस्ट देखता है। दिस इज नॉट एट ऑल ना कास्ता करी पता डालते हैं। देखता है कैसा लगता है। हिलाओ हिलाओ हिलाओ, चिकन लीवर खाएगा आज तो। देखो सीरियस। सॉल्ट डालना भूल गया दोस्तों। टोमेटो भी अच्छा से पक रहा है, सब कुछ ठीक से स्मूथली गोइंग ऑन। रास्ता बंद होना नहीं चाहिए खाना के बीच में। चलो नमक डालते हैं। यो ऊपर में फेंक दो फाइनल टेस्ट के लिए दोस्तों। ये फेंक दो। अरे मुकबंग बन जाएगा। चला मुकबंग सीरियस। हिलाओ हिलाओ हिलाओ। एकदम पक गया, खाने के रेडी। चिकन लीवर। Spicy, quite a lot.
खाता है चलो one more मजा मजा में spicy lovely good food